तो गाइस शुरू हो चुका है हमारा ग्रुप बी का मैच 3 मिरामार। तो टोटल प्लेयर लाइफ 72। टीम नहीं आए शायद कुछ प्लेयर्स। हमारे टीएनटी ऑप्टिमस, टीएनटी पोसेडन, माम्बा इन पोस्टी, यंकी एमबीके, टीम कोबरा है, टीम सिंगे, टीम तोकयान, टीम एमआर, नूबार एलसी यहाँ पे, फोर टैंक क्रॉस, इन्वेडर रोन, ईशान जाफर, टीम पायरेट्स, टीम एसिड, ये हमारे दद्दू भाई, लाजी भाई, जेनन वाले, टीम ससुब तलसुब, पालो इसको बाद पोकी वनाइस, 24 टीम। तोया वाले इम्पाला जा रहे हैं, टीएनटी वाले पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। टीम इन्वर्टर हाशियांडा ले रहे हैं, पिकाडो, अलोकुल्फा। अर्ली फाइट होने के चांसेस कहाँ पे है? यहाँ पे हो सकता है शायद, यहाँ पे हो सकता है। देखते हैं ज़रा इनको। ओ भाई भाई, शिंगे वाले भी पिकाडो जा रहे हैं शायद, नहीं थोड़ा आगे जा रहे हैं। एसआरटीएन मिडो भाई इसका टीम है। एमडी फैन फॉर एसआर, इनके आसपास से हाइड्राजेल लगेंगे। टीम कोबरा है शायद। दद्दू टीम एमआर एक्सवाइसर को वायरल से निकल चुके हैं शायद। पॉइंट कट हो सकता था इनका। यहाँ पे अर्ली फाइट शुरू हो चुका है। एमआर रेक्स को नॉक किया है यहाँ पे। ऐसे कवर एक्सपार का भी फाइट हो रहा है। मिस्टर गोकू कवर दे रहे हैं और इनके पीछे रोड अल्ट्रा रिवाइव देने जा रहे हैं यहाँ पे। रोड अल्ट्रा फिनिश हो चुके हैं गाइस। मिस्टर क्रिएटो द्वारा गोकू का ने एक किल लिया यहाँ पे अपनी टीम के लिए। 2 पॉइंट लिया है एमआर वालों ने। इनके 2 प्लेयर बचते हैं, देखते क्या करते हैं लोग। एक प्लेयर यहाँ, दूसरा यहाँ। स्पॉट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे एमआर क्रिएटो, गोकू, एमआरएक्स। दो कैजुअलिटीज यहाँ पे एमडी हंटर के टीम को।
थोड़ा लंबा जाएगा ये फाइट शायद। सिंगे पंचुक ने लिया इनके एक प्लेयर को शायद, बट आगे टीम ससुब ससुब की तरफ सपोर्ट कर लिया है। यहाँ पे सामने बंदा है पता है, ये लौंडा क्या करे यहाँ पे, ऑफलाइन ही चाहते। म्यू होर लेटम लेटी चल रहे हैं इनका। सिंगे रिग्याल दो ही दिखा रहे भाई। चलो टीम किल एक, यहाँ पे एक पॉइंट सिंगे के खाते में। टीम सिंगे द अल्पा वॉरियर यहाँ पे 9 हो चुके हैं। नॉक फिनिश। किल फीड को थोड़ा नहीं, किल फीड गलत जगह फंस चुका है। चलो कोई नहीं, विल मैनेज। फाइट हो चुका है यहाँ पे। नूक एली भी यहाँ पे सिंगे पंचोक ने लिया। नूक एली को अभी एमी और अकेले बचे हुए यहाँ पे। यस फॉल बैक करना है, बचा रहे हैं, अपनी टीम को लीड कर रहे हैं एमी और। ज़ीरो बढ़ रहे हैं टीम LZD। एक स्मार्ट टीम ओपी यहाँ पे। इनका फाइट देखते हैं ज़रा। कोई कहते हैं K9 गोकू के हाथ में। K9 और कर लिया इन्होंने। आसपास गोकू को आड़िए बढ़ते हुए सपोर्ट करने की कोशिश। जमुने को नॉक किया यहाँ पे। हो जा स्पेक्टेट। टेंटी वालों ने दो किल निकाला है। ऑप्टिमस का एक नॉक है। मामबा स्मोक करने रिवाइव दे रहे हैं। स्कल हंटर यहाँ पे इनके अकेला बचता हुआ स्कल हंटर। फॉलो करना होगा हंटर को। और ये ऑप्टिमस ने निकाला किल अपनी टीम के लिए। 4 पॉइंट TNT के खाते में। जी TNT वाले 11 का पूरा टीम ख़त्म हो चुका है गाइस। ये लोग जोन की तरफ बढ़ रहे हैं। एक्सवार जोकर यहाँ पे फाइट होने के चांसेस है टीम LZD और टीम थंगो के बीच। बढ़ रहे हैं सारे जोन के अंदर। फाइट होने के चांसेस इनका शायद नहीं है। एसिड वाले सामने ही है। टीम एसिड थंगो जील फिनिशर केटू हॉक नो बैरियर। सिर्फ थंगो अकेले बच चुके हैं, बाकी सारे प्लेयर्स जोन के अंदर जल्दी बढ़ रहे हैं। यहाँ पे टीम कैप्टन और रेड रशर के बीच फाइट
क्या होगा? नहीं, नॉर्मल। मिड हंटर क्या कर रहा है? जोन के बाहर गाड़ी की तरफ बढ़ रहा है गाइस। एमआर वाले हैं सामने, मिस्टर गोकू। टीम इन्वेडर को देखते हैं। स्पॉट कर रहे हैं यहाँ से रिच पे, सीरीज को होल्ड कर रहा है यहाँ पे। हल्का सा डैमेज वाइल्ड कैट को, नॉक कर लिया M14 क्रॉस को यहाँ पे। नहीं, 1 HP। M24 एंगल ढूंढ रहे हैं यहाँ पे सारे। बैरल का स्प्रे यहाँ से वहाँ। यार दम है यार, लौंडे में दम है। एसर जोन के बाहर हर तरफ बंदे ही बंदे। इन्वेटर रोन आगे बढ़ता है। यस, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। टीम ओपी जुबेन, यस, स्पॉट कर लिया यहाँ पे ओपी जुबेन ने इन्वेडर वालों को। M14 को 1 HP बचता हुआ यहाँ पे धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। फ्लैंक, टीम इन्वेटर को पता ही नहीं है बंदा है यहाँ पे। और ले लो एक बंदे को। टीम ओपी जुबेन रिस्क नहीं ले रहा है यहाँ पे। फ्लैंक पे ओपी जुबेन और इन्वेडर वाले भी फ्लैंक कर रहे हैं यहाँ पे। स्पॉट कर लिया है यहाँ पे M14 क्रॉस ने। एक्स माउथ, डैमेज डैमेज खेल रहे हैं गाइस इन्वेडर और टीम ओपी। देखते हैं, इन तीनों के पास एंगल होगा शायद। टीम ओपी चार्ली हल्का सा है पे। होकाई और वाइल्ड कैट पीछे से फ्लैंक कर रहे हैं टीम ओपी पर। गंदा फंसेंगे यहाँ पे टीम ओपी। इनका अकेला प्लेयर था जुबैन, यहाँ ऊपर देख रहे हैं। नहीं है बंदा। यहाँ फाइड हो चुकी 22 तो गयान बाजी। डफलेचेफ अथर ने 1 किल निकाला यहाँ पे अपनी टीम के लिए। इन्वर्टर निकाले क्या करते हैं देखते हैं ज़रा।
वाइल्ड कैट सामने ही इनके, लंबा जाएगा फाइट। हल्का सा डैमेज यहाँ पे इन्वेडर रेकन को। होगा ही पास आते हुए यहाँ पे टीमों की ओपी के पास। देखते हैं ज़रा। ओपी जुबैन भी फ्लैंक पे, यहाँ पे अकेले फ्लैंक पे, यहाँ पे ओपी जुबैन। इन्वेडर रॉन को यहाँ पे हल्का सा डैमेज। लंबा चलेगा, लंबा चलेगा। सारे लौंडे आ चुके हैं जोन के अंदर। एलजेडी और किंग रिगल्टो टीम कॉम है शायद ये बन रहा है। ओपी जुबैन होकर को हल्का सा डैमेज यहाँ पे। वाइल्ड के अंदर घुस चुके हैं। नेड वेट करो लौंडे। इसके 3+5 और ये नॉक निकाला यहाँ पे। टीम ओपी नॉक, ओपी चार्ली। वाइल्ड के नेट कर रहे हैं, ज़रा देखते हैं नेट क्या कर पाता है ये वाला नेट। रिकन भी बढ़ चुके हैं यहाँ पे, पुश कर रहे हैं रिकन। मोलोटो डैमेज यहाँ पे। होकाई नॉक निकाल सकते थे लेट। वाइल्ड के यहाँ पे नॉक हो चुके हैं गाइस। रिकन कवर दे रहे हैं और रॉन रिवाइव कर रहे हैं। धीरे धीरे आगे बढ़ता है और ये यहाँ पे M410 क्रॉस नॉक। दो प्लेयर जा चुके हैं, दो प्लेयर फिनिश। इन्वेडर रिकन ने दो किल निकाला। पुश करेंगे यहाँ पे इन्वेडर रिकन, इन्वेडर रॉन, रिकन और वाइल्ड के। फॉर 10 क्रॉस भी डैमेज है गाइस यहाँ पे। नहीं नॉक पड़ा है। रिवाइव देंगे ओपी जुबैन? ना, रिवाइव नहीं दे पाएंगे। फिनिश हो गया। यस, फिनिश कर ले यहाँ पे। इन्वेडर रॉन ने निकाला एक टीम। इसी के साथ 3 पॉइंट इन्वेडर के खाते में। टीम ओपी के जुबैन अकेले बचे हुए हैं। हम देख रहे हैं क्या नॉक निकाल पाएंगे यहाँ पे। 1v4 सिचुएशन गाइस। जोन, नेक्स्ट जोन बहुत ही गंदा बना है गाइस। सही जोन, जोन इन्वर्टेज है यहाँ पे सिंगे वालों के पास। MU4 पैनिक जोन। नॉक निकाल सकते हैं यहाँ पे जुबैन। नहीं, रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं यहाँ पे।
टीम एसिड इन भी इनके आसपास है गाइस। प्लेस पॉइंट निकलते हुए यहाँ पे ओपी में। नेडर होका है जोन के बाहर, सारे जोन की तरफ मूव कर रहे हैं। टीम LZD फिनिशर सारे एक ही साइड से, ये सारे टीम एक ही साइड से जोन की तरफ निकल रहे हैं। एसिड थंगो के टू हॉक नो बैरियर। किंग रेगल्टोस निकल रहे जोन की तरफ। नेडर होका है पेन नॉक हो चुके हैं यहाँ पे। जेना स्पार्टन नॉक। LZD पेन और LZD का फिनिश यहाँ पे। गोल्किंग का अच्छा स्प्रे, 1v2 का सिचुएशन यहाँ पे। ऐसा क्या कर सकते हैं अगर फिनिश कर रहा है ऐसा। एसआरटीएन मिडो यहाँ पे 2 किल कर चुके हैं। रिवाइव दे रहे हैं अपने टीम को। यस ऐसे टंगो यहाँ पे नॉक हो चुके हैं गाइस। विद M249 ये लोग पुश कर रहे हैं। अच्छा कैम करा था यहाँ पे, 2 नॉक निकाला। गोल्किंग नॉक, एसर और जेना स्पार्टन की बीच फाइट। पीछे से भी डैमेज कर रहा है गाइस। पुश कर रहे हैं यहाँ पे सर। यस पुश करेंगे सर ना, रिवाइव देंगे। टीम कॉम ने निकाला 2 किल अपने टीम के लिए। इन्वेडर वालों ने 4 किल टोटल। LZD की टीम किल 2। जेना स्पार्टन नो पड़ा हुआ है। जेना स्पार्टन बढ़ रहे हैं आगे। स्पॉट कर लिया और ये टीम LZD ने स्क्वाड वाइप। 4 किल गोड किंग को। जी गोड किंग। आर मेंटोस भी नो हो चुके हैं यहाँ पे। टीम RR म्यू होर इन्वेडर वालों को सपोर्ट कर लिया अगर रेगोल्टोस ने। इन्वेडर ऑन नॉक पड़े हुए यहाँ पे। यस रिवाइव देंगे, स्मोक का कवर। टीम कॉम भी इनके आसपास ही है गाइस। सिंगे वाले भी इनके ऊपर है। कॉम वालों को घाटा सा भी रह सकता है यहाँ पे। आराम मन से यहाँ पे नॉक। इन्वेडर हॉकाई यहाँ पे। हॉकाई नॉक हो चुके हैं गाइस। नेट को करे क्या, ये नेट कुछ कर पाएगा। सिंगे का नेट, सिंगे वाले सिंगे बंसुक 1 HP बचता हुआ है यहाँ पे।
पकड़ लिया यहाँ पे कौम का रक्षक को। यस, नॉक निकाला कौम का रक्षक ने टीम के लिए। और ये सिंगे मून ने भी नॉक किया और इसी के साथ गुलजार बेग ने भी एक नॉक निकाला। अच्छा फाइट है। रिवाइव सिंगे वाले भी रिवाइव देंगे। यस, 4 वर्सेस 2 का सिचुएशन गाइस। देखते हैं सिंगे वाले क्या कर पाते हैं। वहाँ पे रेगल टॉस भी नॉक हो चुके हैं। एक सही नेट टीम कॉम फिनिश हो सकता है यहाँ पे। सिंगे रियल ने चलाया इनके गुलजार बेगम ने और ये सिंगे रियल को नॉक किया। इसी के साथ टीम कॉम फिनिश। जी सिंगे वाले 5 किल सिंगो के खाते में। 6 पॉइंट निकालता हुआ यहाँ पे अपनी टीम के लिए। सिंसिक झील सारे जोन की तरफ बढ़ जाएगा। इस थोड़ा जूम करते हैं। टीम हमारा जोन की तरफ निकल रहा है। वहाँ पे फायर हो चुका है। तो गयानबाजी नॉक पड़ा है यहाँ पे। एमआर वाले पीछे से पिच करेंगे। एमआर गोकू यहाँ पे नॉक हो चुका है। इनेटर हॉकाई भी यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। फाइट ही फाइट चल रहा है गाइस, हर तरफ फाइट। टीम अंडर डफलेचिफ अथर नॉक हो चुके हैं यहाँ पे। एमआर गोकू टीम एमआर गोकू नॉक पड़े हैं यहाँ पे। मनीष बचता हुआ गोकू पुश करेंगे यहाँ पे और ये फिनिश। एमआर का पूरा टीम फिनिश हो चुका है गाइस। सही किल निकाला है यहाँ पे। जोन की तरफ बढ़ते हुए सारे लाजवी नॉक हो चुके हैं और ये फिनिश। नेट पे नेट किया जा रहा है। यंकी एमबी के नॉक पड़ा हुआ है। मोलोटॉप यस, फिनिश करेंगे यहाँ पे। यस, सही मौली सही मौली। देखते हैं बेड एक जोन हो चुके हैं यहाँ पे। पुश करेंगे इनवेडर वाले। सही कवर सेंसेक्स झील द्वारा है। इन्वेडर वाले के नॉक हो चुके हैं गाइस। तोगयान वाले भी आस पास ही हैं। मिस हो सकता था यहाँ पे। होका के पास लिमिट नहीं है यहाँ पे। सकलेन भी नॉक हो चुके हैं। इन्वेडर वाइल्ड कैट फिनिश हो रहा है यहाँ पे। यस, वाइल्ड कैट फिनिश हो रहे हैं यहाँ पे। फिनिश होगा। इन्वेडर रिकन ही बचता हुआ। 2 प्लेयर बचता हुआ यहाँ पे। ओ भाई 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 भाई, जंगली रहेगा। और तो कहने टीम तो जंगली रहेगा नहीं का टीम के रहेगा नॉक हो चुके हैं यहाँ पे। हर तरफ फाइट। तो पॉइंट प्लेस पॉइंट निकालना चाहेंगे यहाँ पे क्योंकि रोबोट तो नहीं बचेंगे शायद। यस, सिंगे रियाल ने फिनिश किया है यहाँ पे। टीएनटी वाले नॉक हो सकते थे यहाँ पे। एक्स वर्सा को वहाँ पे सीख कबाब बनता हुआ यहाँ पे टीएनटी वालों का। मैच पे मैच क्या करी जा रहा है। टीएनटी मांबा नॉक हो चुके हैं। हंटर यस, हंटर ने निकाला एक किल अपनी टीम के लिए। टीएनटी पोसिडन और ऑप्टिमस ही बचता है यहाँ पे।
हर तरफ बंदे ही बंदे। नहीं, ऑप्टिमस नॉक होंगे, शायद ऑप्टिमस नॉक होंगे। यस, सिंगेर गैल ने यहाँ पे फिनिश करा टीएनटी ऑप्टिमस को। एक बार जो करा अकेले बचते हुए यहाँ पे टीएनटी पोस्टन में अकेले बचते हुए यहाँ पे इन्वेडर जिशान जफर सारे टीम यहीं पे आसपास। बहुत से फाइट मिस हो गए गाइस हमसे शायद। यस, इन्वेडर होकर को फिनिश किया यहाँ पे जिशान जाफर द्वारा। 1v3 के सिचुएशन बचता हुआ 6 प्लेयर टीम 4 सिंगे वालों का 11 किल यहाँ पे जोर देना चाहिए सिंगे वालों को यहाँ पे। एक बार जोकर मूव कर रहे हैं जोन की तरफ। स्प्रे करो है जिशान जाफर जोन के बाहर, और ये जिशान जाफर फिनिश होंगे। यस, पोसीडन ने एक बार जोकर को स्पॉट कर लिया गाइस। सिंगे वालों का एक नॉक, 2 फिनिश हो चुके हैं। 2v1v1 का सिचुएशन बचता हुआ रिवाइव होंगे सिंगेर गैल। एक बार जोकर पुश करता हुआ, और ये टीएनटी ऑप्टिमस टीटी पोसीडन ने फिनिश करा। 7 किल पोसीडन का, टीम किल यहाँ पे 12, दोनों बराबरी पे हैं। क्या कर पाते हैं पोसीडन यहाँ पे, देखते हैं। मोलोटोव करा पोसीडन ने, स्मोक करा यहाँ पे। फ्लैंक पे यहाँ पे लेफ्ट राइट दोनों से पुश हो रहा है गाइस। सिंगे इसी के साथ सिंगे वालों को चिकन जी गाइस। किल की बात करी जाए तो सिंगेर गैल का 4, नौसूप का 2, पुंसो का 5 और सिंगे मून का 2 किल। पोस्टी के 0। पोसीडन ने अच्छा गेम निकाला अपनी टीम के लिए, 7-2-3 किल के साथ टीएनटी वाले। फिर जेनन प्लेस पॉइंट आता हुआ इनको, टीम जेनन को 4 पे है सकलेन जिशान जाफर। 5 पे नेडर वाले, 6 पे हाइड्रा जेगलर सेंसिक झील, 7 पे आरआर वाले, 8 पे तोकयान, 9 पे लाजवी की टीम, 10 पे एमआर का, 11 पे एसिड टीम, 12 पे टीम कॉम, टीम 13 पे यहाँ पे पायरेट टीम, एलजेडी वाले हैशटैग 14 पे, 15 16 17 18 19। एक टीम नहीं आया है शायद, नहीं आया गाइस।